Okay, so good afternoon, everyone. I am Shruti Sharma. I am the center head for SAC Gurgaon. I hope you enjoyed our previous sessions on goal building and finding the problem statement. Once again, thank you so much for joining this session during the pandemic and making time to learn as much as we can. On this note, I would like to welcome our speaker, Ms. Anjali Grover Sharma. She embraces 7+ years of successful experience in digital marketing. She is an international speaker, marketing coach, and an entrepreneur herself. She's conducted several workshops and seminars in India as well as abroad. She has influenced over 5,000 students with her educational lectures and also has been certified for the same by various government recognized institutions. It is indeed our pleasure to have you with us during such uncertain times. Thank you very much, ma'am, and over to you. Thank you so much for having me here. I would like to welcome all the participants who have joined so far, and we'll begin as it's already 3 p.m. I hope everybody can see the screen that I have shared with you all. Please let me know so I can start further. Yes, ma'am, the screen is visible. In case anyone wants to say anything, you can please write it in the chat box. And yeah, ma'am, we are getting yes, ma'am comments in the chat box. Okay, great. So as you all know, today's session is about creating vision boards to accomplish your goals. And without taking a lot of time, I would quickly show you some of the seminars and conferences that I have conducted so far in India as well as abroad. I would like to tell you all that I was also a part of Startup Incubator in USA, just like you all are here, a part of Startup Incubator here in India. 2 years ago, I was at the same stage where you are right now. And once I came back, my life entirely changed. I started my own startup. And today I am doing pretty well. And I'm quite happy with what I'm doing. So I'd like to, you know, give some of the important tips and some of the important lifestyle that I call, you know, I call it the young entrepreneur lifestyle. And today my goal is to help you, you know, learn to be the best at what you do. Before I move further, I would like to know, are you all comfortable in English, or you want me to go in English as well as Hindi or only Hindi, taki hum log accordingly is lecture ka pura benefit utha sake. I don't want any of you to miss what I'm giving here. So please tell us in the chat ki aap log comfortable hain in English, or do you want me to go in both English as well as Hindi? Ma'am, तो बच्चे कह रहे थे comfortable, but a large portion, हाँ, they're saying both, ma'am. So I'll request ma'am कि अगर आप दोनों languages में please बोल सकते हैं. Great. Okay. तो I call it the young entrepreneur lifestyle. You know, आज मैं आप लोगों की help कर पाऊंगी, मतलब this is my goal for today, कि मैं आप लोगों की help कर पाऊं to be the best at what you do, and I'll try to conduct activities जो आपके mind को spark कर पाएं और आपकी productivity को maximize कर पाएं as an entrepreneur. It's very important, you know. अगर आज I can see अब तक 97 participants हैं, 98 participants हैं, आप में से मैं सिर्फ 10 लोगों की भी productivity को maximize कर पाई तो मेरा goal accomplish हो पाएगा आज का. So let's try, let's see how it goes. Do you know we came into this world with more talents and abilities than most of us ever use? This is so true. आप सबके अंदर इतने ज्यादा टैलेंट और एबिलिटीज हैं जिसमें से बहुत सारा तो हम यूज ही नहीं कर पाते. एंड द रीजन इज दैट वी डोंट फोकस ऑन आवर स्ट्रेंथ्स. यू नो, आज के टाइम में हमारे आसपास इतना कंटेंट है, पूरा दिन इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, हम हर तरह के कंटेंट से घिरे हुए हैं. वी गेट सो मच इन्फॉर्मेशन. हम लोग इतनी सारी बुक्स पढ़ते हैं, इतने सारे वीडियोस अटेंड करते हैं, इतने सारे कोर्सेज अटेंड करते हैं कि हमारी फोकस नहीं हो पाता है एक पर्टिकुलर थिंग पे. सो वॉट आई विल सजेस्ट यू गाइज इज एज यू आर पार्ट ऑफ दिस अवेयरनेस प्रोग्राम जिसका फर्स्ट वीक अभी चल रहा है, आई वुड सजेस्ट यू कि आप जब तक इस अवेयरनेस प्रोग्राम का पार्ट है सिर्फ और सिर्फ इसको फॉलो कीजिए. लीव असाइड ऑल द डिस्ट्रैक्शंस. जो भी आप लोग ऑलरेडी कोर्सेज फॉलो कर रहे हैं, ऑलरेडी बुक्स पढ़ रहे हैं, ऑलरेडी वीडियोज देख रहे हैं, लीव देम ऑल असाइड
और जब तक आप इस अवेयरनेस प्रोग्राम का पार्ट हैं, ट्राई कि जिस जिस मेंटर को आप डेली सुन रहे हैं आप उन चीजों को फॉलो कीजिए एंड देन सी द रिजल्ट्स. वंस यू कंप्लीट दिस इंटायर प्रोग्राम देन सी योर ग्रोथ कंपेयर्ड टू व्हाट यू वर इन द लास्ट फ्यू वीक्स और इन द लास्ट फ्यू मंथ्स. दैट विल हेल्प यू अ लॉट. दिस इज द फर्स्ट टिप फॉर टुडे. मेक श्योर अगर आप लोग इन चीजों को नोट नहीं कर रहे हैं, I think the screen is getting recorded or you can take the recordings from the organizers. But make sure ki aap ye meri tip bahut dhyan se aur bahut hi carefully note down karein ki is week jab tak aap awareness program ka part hain, sirf inhi cheezon ko follow kijiye. Because focused mindset makes all the difference. आप मेरी presentation जो मैं पूरी आज दूंगी उसमें आप देखेंगे कि it's a mix of text and my handwritten notes. Vision boards भी कुछ ऐसे ही होते हैं. So I tried कि मैं उसी तरीके से आपको presentation एक personalized form में दे पाऊँ. So just ignore my handwriting and go on the views. Okay? So mindset comes first and results come second. So if you really want big results, you need to start with clear mindset. इसके साथ हमारी first activity है आज की. Know what you want. Now मैं आप लोगों का awareness program का schedule देख रही थी and I got to know कि जो आपका कल का session था उसमें आप लोगों ने goals create करना सीखा, right? So I want to know आप लोगों के goals क्या हैं. Chat में quickly just write 2 or 3 goals, 4 goals, 5 goals. जो भी आप लोगों के मन में, जो भी आप लोगों ने कल क्रिएट किया या उसके बाद घर जाके सोचा कि आपके क्या गोल्स हैं, आप क्या अचीव करना चाहते हो इस साल या इस महीने या आज के दिन, वट एवर यू वॉन्ट. आई जस्ट वॉन्ट टू नो क्विकली वट योर गोल्स आर. नाउ दिस शुडंट टेक टाइम. प्लीज बी एक्टिव, प्लीज डोंट बी शाई. एंड बिकॉज आप लोग जितना इंटरक्टिव होंगे दैट विल बी वेरी बेनिफिशियल. Sorry to come in, ma'am. Nikhil is saying entrepreneur. Manish says SEBI registered trader. Mahima says I want to be a social server. Galaxy A10 says want to open my makeup studio and launch my own makeup products. Agrakshi says entrepreneur, YouTuber. Mm-hmm. Then one more, Karan Gupta says I want to become an entrepreneur. Bhavna says defense officer. 6984 says I want to become an entrepreneur, YouTuber. iPhone says my goal is to start a sports management company. Rishabh says YouTuber. Great. So, बहुत सारे लोगों के यहाँ पर comments आ रहे हैं YouTuber, entrepreneur, which I would say is not very specific goal. Although हम इस topic पर थोड़ी देर में वापस आएंगे. It's good you have your goals, but today I'll help you to make them a bit more manageable and a bit more specific. You know, just saying ki main ek entrepreneur banna chahta hu is very good, but what do you actually want to do being an entrepreneur? What problem do you want to solve? Ek answer maine abhi suna, there's a person who wants to start her own makeup brand, her or his, I don't know, makeup products brand. This is specific goal. Aise hi specific goal kya hai aapki life mein? There was someone who wrote defense officer. Again, it's a specific goal. Aise hi specific goals hone chahiye aapke. The next thing is I want to know here is why. Kyun karna chahte ho aap ye? Right. Aap log chat box mein likhiye ki aap trader kyun banna chahte ho, makeup products ka kyun shuru karna chahte ho. You know, जब आप क्यों लिखते हो तो इट बिकम्स क्लियर विजन कि आपको क्या चाहिए, क्यों चाहिए. यू नो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आई वॉन्ट टू नो वाई. ऑल्दो हम इस टॉपिक पर अगेन थोड़ी स्लाइड्स के बाद वापस आएंगे, बट आई क्विकली वॉन्ट अ रिव्यू वाई. Ma'am, I think students themselves have not thought why, because no answer is okay. So one Karan Gupta says, I want to solve the problem that people suffer. Then iPhone says India is lacking behind in Olympics. Okay. Yeah. Okay, fine. Not an issue. So there are many people who haven't figured out why. Please go home back today after this session and think of the reasons that you want to achieve these goals. There can be many reasons. May I come in, ma'am? They've started answering. So e-sport management is very serious and growing very fast. Because here are of the opportunities for earning from social media like Facebook, Instagram, blogging.
because take risk and gain big profit to uplift the lower section, Devinder says. Mm-hmm. These are some of the comments. Okay, good. So there are people who are saying ki ye opportunity bahut achhi hai ya fir ye bahut badi problem hai. Okay, I'll come back to this later. Abhi main isko yahin par chhod dun, theek hai? So once you know what you want and you know your why, what are the next action steps? Theek hai? Action steps are, there are two action steps that I have listed. First is be willing to dedicate yourself to learning and growing. Jab aapko pata hai aapko kya achieve karna hai, aapko pata hai ki kyun karna hai. Now you have to be the best at it. And how will you be the best at it? Aapko self-learning or growing ke liye khud ko dedicate karna hoga. And how does it happen? By practice, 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 practice. Agar aap willing hain ki main give up nahi karunga, you will definitely reach there. Maine is slide mein 3 stars mark because this is very, very, very important. ये बहुत ही easy to go line लग रही है कि ठीक है मुझे dedicate करना है खुद को learning और growing के लिए and second be willing to take the risk. ये इतना simple है नहीं. When you come into the real world of entrepreneurship, ये दो सबसे important और सबसे major action steps हैं जो आप हर successful entrepreneur की life में देखेंगे. Once you stop learning, once you stop thinking कि हाँ मुझे सब कुछ आता है, you stop growing. And once you stop willing to take the risk, obviously you cannot go anything, you know, you cannot do anything further. So commit doing one thing differently every week. जब तक आप इस awareness program में, every week नहीं, I would say every day, जो जो आप mentor से सीख रहे हैं, commit कि आप वो घर जाके उसकी practice करेंगे, उस चीज को use करेंगे और कुछ different करेंगे. Different as in, हो सकता है जो हम आज विजन बोर्ड्स का सीखे आपने पहले नहीं कर रखा हो. अगर कर रखा हो तो कुछ डिफरेंट तरीके से करो, बिकॉज जब तक आप अपने आप को चेंज नहीं करोगे रिजल्ट्स नहीं आएंगे. नाउ आई विल टेल यू व्हाट इज अ विजन बोर्ड. अब हम टॉपिक पर आएंगे. दिस वाज क्वाइट बेसिक एंड क्वाइट इंट्रोडक्टरी. टुडेज टॉपिक, व्हाट इज अ विजन बोर्ड, व्हाई अ विजन बोर्ड एंड टाइप्स ऑफ विजन बोर्ड्स. तो विजन बोर्ड होता क्या है? आई एम श्योर आप सब लोगों ने गजनी मूवी देखी होगी, मैंने उसी का पोस्टर भी लगाया है. सो इफ यू रिमेम्बर, उसके बैकग्राउंड में एक प्लान था कि हाँ कल्पना को मारा है, गजनी को मारना है, कौन है गजनी एंड ये रोड मैप्स, ये मेरा फ्रेंड है, ये मेरा मैनेजर है, ब्ला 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 ब्ला. आई होप सबको याद है ये मूवी एंड ये बहुत फेमस मूवी थी, तो आई एम होपिंग कि आप सबने देखी होगी. सो दैट इज वॉट अ विजन बोर्ड एक्चुअली इज, जो आपके इमोशनल कनेक्ट करते हुए आपको अचीव, मतलब आपको गोल्स अचीव करने में हेल्प करता है. द सेकेंड मूवी रेफरेंस आई हैव इज द मूवी दृश्यम. आई एम नॉट श्योर वो इतनी फेमस है या नहीं, बट अजय देवगन की मूवी है वेयर दृश्यम इट्सेल्फ, द वर्ड मीन्स विजन, मतलब दृश्य. दृश्य मीन्स इमेजेस, पिक्चर्स. पिक्चर्स इतनी पावरफुल होती हैं, हमें हमेशा याद रहती हैं, हमें हमेशा माइंड में स्टिक करती हैं. आई विल गिव यू अ शॉर्ट एग्जाम्पल. Think of a white rabbit. Think of a green water bottle. Think of red shoes. Think of a big elephant. तो अब मैंने जब आपको बोला तो आपने क्या मन में rabbit word लिखा, elephant word लिखा, shoes word लिखे या picture imagine करी? Quickly in the chat. Quickly, quickly. आपने picture imagine करी या आपने वो word मन में लिख के देखा, elephant, rabbit, green water bottle? Picture, ma'am. Everyone is saying picture. Exactly. तो हमारा मन, हमारा mind इतना strong है कि हम within seconds अपनी imagination को कहीं से कहीं पहुंचा सकते हैं. And it's all because of images. It's all because of pictures, right? तो इसलिए vision board is very, very, very important as an entrepreneur, as a leader. हर तरह का विजन बोर्ड आप बना सकते हो. सो इट्स, आई एम नॉट गोइंग टू बी, यू नो, गोइंग टू गिव डिटेल्स कि विजन बोर्ड इम्पॉर्टेंट क्यों है. आप समझ गए होंगे मेरी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में. आई विल क्विकली लीड यू टू टाइप्स ऑफ विजन बोर्ड, ठीक है? सो द फर्स्ट वन इज फिजिकल विजन बोर्ड.
ये आपने कई बार देखा है, जैसे अभी मूवी में भी मैंने बताया, ये कैसे बनता है? मैगजीन कटआउट्स आप ले सकते हो, आप खुद की ड्राइंग्स कर सकते हो, आप हाथ से लिख सकते हो, आप यू नो एक बड़ा सा कैनवस लेकर उसमें अलग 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 इमेजेस को फिट करके, अलग अलग कोटेशंस को फिक्स करके, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि इट्स अबाउट गोल्स 2017 किसी ने अपना बना रखे, मैंने सिर्फ रेफरेंस के लिए ये इमेज उठाई है। इट कैन बी एनीथिंग। विजन बोर्ड की सबसे खास और सबसे प्यारी बात यह है कि देर आर नो रूल्स इन विजन बोर्ड। इट डिपेंड्स हाईली कि आप क्या अचीव करना चाहते हो, आपके गोल्स क्या हैं, आप उसको कैसा बनाना चाहते हो, कितना सुंदर, कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड, कितना बोरिंग, कितना इलस्ट्रेटिव, सब और सब आपके ऊपर है। सो देर आर नो रूल्स टू विजन बोर्ड। नाउ सेकेंड वन इज स्टिकी नोट्स बेस्ड विजन बोर्ड। ये बहुत ही इजी टू क्रिएट। आप अपनी अलमीरा में, आप अपनी वॉल पर, आपकी वॉल ऑब्वियसली खराब भी नहीं होगी, यू कैन टेयर इट ऑफ व्हेनेवर यू वांट। अब जो ये वाला विजन बोर्ड है, इट इज मेनली टेक्स्ट। आप स्टिकी नोट्स पर ड्राइंग भी बना सकते हो, डेली मोटिवेशंस लिख सकते हो, एफर्मेशंस कर सकते हो। हम अभी एक विजन बोर्ड बना के भी देखेंगे। मैं सिर्फ एक क्विक इंट्रोडक्शन दे रही हूँ कि किस तरह के विजन बोर्ड्स पॉसिबल हैं और आप आज घर जाके किस तरह का विजन बोर्ड्स बना सकते हो। बट इन टूडेज टाइम मैं आपको रिकमेंड करूंगी डिजिटल विजन बोर्ड, और हम वही बनाएंगे भी। द नेक्स्ट वन इज हैंड रिटन जर्नल स्टाइल विजन बोर्ड। ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही टू द पॉइंट है, बहुत ही फोकस्ड विजन बोर्ड है। इसमें जो भी ये क्रिएटर है, जिसने भी ये विजन बोर्ड बनाया है, इसको बहुत ही अच्छे से सेगमेंट किया है कि उसको फन रिलेटेड क्या गोल्स अचीव करने हैं, वर्क रिलेटेड क्या गोल्स अचीव करने हैं, उसको ब्लॉग्स लिखने हैं, एचसी की शॉप खोलनी है, ट्यूटरिंग करनी है, और रिलेशनशिप्स में उसको क्या गोल्स अचीव करने हैं, फैमिली एंड होम में क्या अचीव करने हैं। सो इट इज वेरी सिंपल, वेरी इजी टू गो, और ये आप घर पे अपनी डायरी में भी कर सकते हो। बट आई वुड नॉट रिकमेंड दिस, क्योंकि इसमें इमेजेस नहीं है, तो आप रोज रोज देखोगे भी तो इट वोंट बिकम इंटरेस्टिंग टू यू। आई वुड हाईली रिकमेंड सम विजन बोर्ड विच हैज पिक्चर्स प्लस टेक्स्ट प्लस पर्सनलाइजेशन, एवरीथिंग इंक्लूडेड, दैट लुक्स रियली प्रिटी एंड रियली समथिंग यू वॉन्ट टू फॉलो। नाउ दिस इज डूडल स्टाइल विजन बोर्ड। ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड वॉट अ डूडल इज? कार्टून बनाना, थोड़ा स्केचिंग करना, थोड़ा यू नो इधर उधर थोड़ा बहुत कार्टून टाइप बना पाना। सो दिस इज अ डूडल स्टाइल विजन बोर्ड। जो ये वाला विजन बोर्ड है, दिस इज डेली एफर्मेशंस कि मुझे यू नो आप ये सेंटेंसेस डेली पढ़ सकते हो और इससे आपको बहुत मोटिवेशन मिल सकती है। दिस इज समथिंग विच कैन बी डन अकॉर्डिंग टू योर गोल्स, ठीक है। सो एक लास्ट फॉर्म ऑफ जो कि विजन बोर्ड है, वो है प्रिंटेबल रेडी टू यूज फॉर्मेट। ये आपको गूगल पर इजिली मिल जाते हैं, बट इसकी एक आई वुड से कॉन ये है कि ये लिमिटेड होता है। अब इसमें जैसे हेल्थ, करियर, वेल्थ, ट्रैवल, फैमिली, जो जो लिखा है आप सिर्फ वही यूज कर सकते हो, राइट? आपको कुछ अपने तरीके से करना है तो वो आप प्रिंटेबल रेडी टू यूज फॉर्मेट्स में नहीं कर सकते। सो आई वोंट रिकमेंड कि आप ये करो, बट The only pro in this is कि ये टाइम सेविंग है। आपको रेडी टू यूज फॉर्मेट्स मिल जाएंगे गूगल पे, एंड देन यू कैन मेक योर ओन विजन बोर्ड। बट दिस इज नॉट वट आई वुड रिकमेंड एनी ऑफ यू। अब मैं आप लोगों को अपना एक एग्जाम्पल दूंगी कि मैंने एक विजन बोर्ड बनाया, वट वॉज दैट रिलेटेड टू? आई थिंक ऑल द गर्ल्स ओवर हेयर वुड लाइक इट, इवन बॉयज कैन फॉलो इट, बट गर्ल्स आर डेफिनेटली गोइंग टू लव इट। सो आई गॉट मैरिड 4 months ago, and मेरे पास being an entrepreneur, I didn't have that much time कि मैं 2 महीने market घूमूं और मैं तरह तरह की shops पर जाऊं, हर तरह की चीज plan out करूं। So what I really did was I created a vision board. I selected different images from Google, from wedding posts, wedding blogs, and what I did is कि मैंने अलग अलग हल्दी ड्रेसेस की इमेजेस निकाली, एंगेजमेंट गाउन्स की इमेजेस निकाली, ब्राइडल ज्वेलरी की इमेजेस निकाली। ये एक कंबाइंड विजन बोर्ड है। यू कैन हैव इट डिफरेंटली एज वेल। मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाऊंगी हाउ आई डिड इट फॉर माई सेल्फ। सो इट इज नॉट, विजन बोर्ड इज नॉट लिमिटेड कि आपको सिर्फ और सिर्फ अपने करियर गोल्स को अचीव करना है। यू कैन क्रिएट अ विजन बोर्ड फॉर योर रिलेशनशिप गोल्स एज वेल, राइट? सो सिमिलरली आई क्रिएटेड दिस
this is a combined vision board, as I was saying. The next one is for the wedding lehenga or the wedding jewelry. So the what kind of jewelry I wanted was something which is very elegant, something which is very royal. So maine kya kiya, maine bahut hi limited pictures select kari and I directly went to two shops and I showed them ki mujhe aisa hi kuch chahiye. This saved my entire time, my all efforts, my money, because I was constrained on a budget. And being an entrepreneur, I could do all of this by creating simple vision board. Aur ye itna fun hai, you know, aapko khud ko itna maza aayega ye sab create karte hue, jab aap apni life mein ye choti si cheez ko use kar loge. अभी यहाँ पर लग रहा है कि यार ये क्या है विजन बोर्ड, इससे क्या फायदा होगा, बट वेन यू एक्चुअली डू इट, ट्रस्ट मी गाइज, इट्स रियली फन एंड इट रियली सेव्स यू अ लॉट ऑफ टाइम. और आपके एफर्ट्स को बचाने के साथ साथ इट हेल्प्स यू अ लॉट इन अचीविंग योर गोल्स. सो आई विल शो यू द आउटपुट ऑल्सो. ठीक है, देन आई सिलेक्टेड कि मुझे रेड थीम पर जाना है एंड इस टाइप के गाउन्स लेने हैं, इस टाइप की वेडिंग रिंग लेनी है, इस टाइप की एंकलेट्स लेनी है. दिस इज मतलब मैंने प्रेजेंटेशन फॉर्म में बनाया, राइट. सो आई विल शो यू द आउटपुट ऑल्सो. एक बार ये स्लाइड, ये दिस इज द लास्ट स्लाइड विच आई वॉन्टेड फॉर माई डेकोर. ट्रस्ट मी, अगर आप किसी भी डेकोर वाले के पास जाओगे एंड यू विल आस्क देम कि ये डेकोर्स कितने के हैं, यू विल गेट द आंसर्स, ये छोटे छोटे से डेकोर 8,000, 10,000, 15,000 रुपए के. The one you see on the top right and the bottom right, ये 8,000-10,000 के सेटअप हैं. But I got it done only in 1,000 rupees. How? मेरी because COVID based wedding थी तो बहुत ही limited guests थे, so we had an indoor function. So I requested the hotel, the banquet जहाँ पर हमारा हल्दी और मेहंदी का function था, कि ये जो आप top right image में देख रहे हैं, ये सिर्फ एक mattress है, ठीक है, और हर बैंकवेट के पास गद्दा तो होता ही, राइट. गद्दा बिछाया, उसके ऊपर बेडशीट, अच्छे सुंदर सुंदर पिलोज एंड दीज आर द चुन्नीज, द कलरफुल चुन्नीज. अब ये नाइट वेडिंग है तो इसमें लाइट्स हैं. वी जस्ट हैड, यू कैन सी मी इन द मेहंदी फंक्शन इमेजेस. ये हमने सिर्फ 1,000 रुपीज में क्रिएट किया एंड इट्स एग्जैक्टली सेम. इट सेव माई टाइम, इट वॉज अफोर्डेबल, इट स्टिल लुक्स प्रिटी एंड इट वॉज टोटली वर्थ इट. So I did everything for my wedding myself using vision boards, using the ideas that I could form in less time, in less efforts and saving a lot of money, right? वैसे लोग शादी के टाइम पे कोई पैसे बचाने की नहीं सोचते हैं, but when you become an entrepreneur, you really save everything. अब हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि I wanted to go for red theme and heavy jewelry. राइट, जैसे मैंने यहाँ पर आपको दिखाया. सो दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई गॉट फॉर माई सेल्फ, रेड थीम एंड हैवी ज्वेलरी एंड फॉर एंगेजमेंट द फेरी स्टाइल ड्रेस. मैं अपना एग्जैजरेट और नहीं करूंगी. नाउ वील डायरेक्टली गो कि आप आज घर जाके फ्री प्रिंटेबल डिजिटल विजन बोर्ड कैसे बना सकते हैं. ठीक है, वील डायरेक्टली गो टू दैट एंड आई वॉन्ट यू गाइज टू सीरियसली सी इट. कुछ भी नहीं समझ आए तो प्लीज प्लीज आस्क मी क्वेश्चंस. आई एम हेयर टू हेल्प यू ऑल, बट मैं आपकी हेल्प तभी कर पाऊंगी जब आप क्वेश्चंस पूछेंगे, राइट. देयर इज अ लॉट मोर इंटरेस्टिंग थिंग्स टू कम इसके बाद, बट जो अभी मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ, हाउ टू क्रिएट अ फ्री एंड प्रिंटेबल डिजिटल विजन बोर्ड, प्लीज इसको ध्यान से देखना एंड ट्राई कि आप इसमें मैक्सिमम ग्रैस्प कर सकें. ओके, I hope you people can still see my screen. I'm on Canva. Please let me know so I can move forward. Yes, and ma'am, your screen is visible and even students are saying, yeah, ma'am, yes, ma'am. Okay, great. So, ये vision board मैंने आज सिर्फ 5 मिनट में बनाया, just to show you guys, but मैं अभी आपके सामने फिर से बनाऊंगी. This is just one example. आप बहुत अलग अलग तरीकों से बना सकते हैं, right? This website is called canva.com. I don't know how many of you are already aware of this, but this is a free tool जहाँ पर आप किसी भी तरह का design, आप अपनी website का logo, अपनी website social media के लिए images, आप flyers, posters, presentation, सब कुछ design कर सकते हो इस free website पर. All you need to do is sign up, जैसे आप Facebook पर sign up करते हो, जैसे Gmail पर sign up करते हो, similarly just go to canva.com and sign up.
बिकॉज मैंने ऑलरेडी साइन अप करके रखा है, सो दिस इज हाउ माई स्क्रीन लुक्स. जब आप साइन अप करके आओगे तो ऐसे आपको स्क्रीन दिखेगी. यू कैन डिजाइन प्रेजेंटेशंस, सोशल मीडिया ग्राफिक्स, वीडियोस, प्रिंट प्रोडक्ट, ब्ला ब्ला ब्ला, एवरीथिंग. ठीक है, तो अब व्हाट यू नीड टू डू इज यू गो टू क्रिएट न्यू डिजाइन. और यहाँ पर जैसे मैंने लिखा डेस्कटॉप वॉलपेपर बना रही हूँ, क्योंकि मैं विजन बोर्ड बना रही हूँ, सो आई वॉन्ट समथिंग जो मैं अपने पास प्रिंट कर पाऊँ या सेव कर पाऊँ, इसलिए मैंने डेस्कटॉप वॉलपेपर वाला फॉर्मेट लिया है. और ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लेकर रखा है आप लोगों के सामने. ठीक है, अब इसमें काफ़ी सारे ऑलरेडी टेम्पलेट्स भी हैं जो आप यूज़ कर सकते हो, बट आई वोंट रिकमेंड दैट, क्योंकि आप अपना विजन बोर्ड बना रहे हो, आपको अपना खुद से यू नो पर्सनलाइज बनाना है. सो आई विल हेल्प यू इन मेकिंग अ पर्सनलाइज विजन बोर्ड. फॉर एग्जाम्पल, देर वॉज अ गर्ल, और आई डोंट नो, आई एम गेसिंग देर वॉज अ गर्ल हु वॉन्टेड टू क्रिएट मेकअप प्रोडक्ट्स ब्रांड. सो उसका एग्जाम्पल लेते हुए आई विल राइट कि मुझे मेकअप प्रोडक्ट्स ब्रांड बनाना है. लेट्स जस्ट राइट ब्रांड और बिल्ड अ ब्रांड. ठीक है, अब ये साइज बहुत बड़ा है, सो आई विल क्विकली टेक अ स्मॉलर साइज. आप इट हाईली डिपेंड्स ऑन यू, आप कैसे करना चाहते हो. मैं अलग, आई एम क्वाइट यू नो, मुझे ब्लू कलर बहुत पसंद है, तो मैंने ब्लू की तरफ अपना विजन बोर्ड लिया है. नेक्स्ट एक हम कोट ले लेते हैं, बी हैप्पी इन लाइफ. अगेन आई विल शॉर्टन द साइज. आप ऐसे कुछ भी कर सकते, राइट. मैं अभी क्विकली आई एम ट्राइंग कि मैं क्विक कर पाऊँ. मैं इसको 5 से 10 मिनट में बनाऊंगी, क्योंकि मैं सिर्फ आप लोगों को सिखा रही हूँ. बट जब आप इसको बनाओगे, मेक श्योर यू टेक टाइम, 10 मिनट 15 मिनट में नहीं, एटलीस्ट गो फॉर हाफ एन आवर, 1 hour 2 hours और मे बी द इंटायर डे, एंड बिल्ड अ स्मार्ट विजन बोर्ड विच इज रिलेटेड टू योर गोल्स. ऐसे नहीं कि कुछ भी बना दिया, समथिंग विच इज एक्चुअली रिलेटेड टू योर गोल्स. ठीक है, अब एक विजन था हमारा कि हमें ब्रांड बिल्ड करना है. सेकेंड हो सकता है मुझे पियानो सीखना है, या फिर मुझे गिटार सीखना है. ठीक है, अगेन साइज बहुत बड़ा है, राइट. ऐसे ऐसे और भी आपके ड्रीम्स हो सकते हैं. मे बी आपको लेट्स से आपको लंदन विजिट करना है, या फिर आपको कनाडा शिफ्ट करना है, या फिर आपको ऑस्ट्रेलिया जाना है. डिफरेंट डिफरेंट कलर्स, बट ट्राई कि वो थोड़े बहुत एक दूसरे से मैचिंग हो, अदरवाइज वो बहुत ही, मतलब इट डिपेंड्स ऑन यू, देयर आर नो रूल्स एज आई सेड. ओके, सो नाउ आई एम फाइन विद द टेक्स्ट. नाउ आई विल गो विद सम टेप्स. टेप से क्या होगा कि इट लुक्स यू नो रियली नाइस. जैसे मैंने ऊपर यहाँ यूज किया, कनाडा के पीछे मैंने टेप लगाई, लंदन के पीछे मैंने टेप लगाई, यू नो इट रियली लुक्स नाइस. आप कुछ और कर सकते हो, बट ये मुझे पसंद है. अब इसके अंदर बहुत सारे पेड एलिमेंट्स भी होते हैं कैनवा के अंदर. अगर आप चाहो तो आप पेड एलिमेंट्स भी ले सकते हो. इट्स नॉट कंपल्सरी कि आपको फ्री एलिमेंट्स ही लेने हैं, बट क्योंकि हम इजी टू गो टेम्पलेट बना रहे हैं, तो इसलिए हम फ्री फ्री चीजें ही ले रहे हैं. फाइन, तो अब मैंने अपने टेक्स्ट को अच्छे से टेप कर दिया. नाउ आई लुक फॉर सम फोटोज, फोटोज ऑफ ऑस्ट्रेलिया. आप पर्सनलाइज पिक्चर्स भी लगा सकते हो, आप अपनी पिक्चर्स लगा सकते हो जो आप यू नो, ये पिक्चर इतनी अच्छी नहीं लगती, ये ज्यादा अच्छी लगती है. एंड देन पोजिशन इट बैकवर्ड्स, राइट. अब मुझे गिटार, आप अपनी खुद की फोटो भी लगाओगे तो दैट विल रियली हेल्प
कि हाँ ये मेरा विजन बोर्ड है, आप सबसे सेंटर में अपनी खुद की इमेज लगा सकते हो। मनी, ऑब्वियसली एवरीवन वांट्स मनी इन लाइफ। एंटरप्रेन्योर मींस फ्रीडम, मींस यू डोंट हैव टू वर्क फॉर समवन एल्स, मींस यू विल हैव अ लॉट ऑफ मनी। दिस इज वन थिंग यू कैन पुट अप इन योर विजन बोर्ड। देन मेकअप, हाउ कैन आई फॉरगेट कि हम मेकअप प्रोडक्ट्स की बात कर रहे थे। ओके फाइन, अब इसके बाद यू कैन हैव सम मोर एलिमेंट्स। अब ये बहुत ही रफ बनाया हमने, राइट? आप इसमें और चीजें ऐड कर सकते हो, लीव्स ऐड कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, फायरप्लेस, जो जो आपको आइकन्स आपकी लाइफ से रिलेट करते हैं आप वो सब ऐड कर सकते हो। फ्लावर्स हैप्पी के साथ, राइट? कुछ, एंड यू वॉन्ट टू बी अ फियर्स एनिमल, लाइक अ फियर्स एनिमल, जंगल किंग बनना है आपको, कुछ भी, एनीथिंग एंड एवरीथिंग दैट रिलेट्स टू यू, एंड दिस इज हाउ योर विजन बोर्ड विल लुक। गर्ल बॉस, मेकअप ब्रांड बना के गर्ल बॉस बनना है। Right. So how does this vision board look to you? Quickly in the chat. और इसको आप अपना वॉलपेपर लगा सकते हो। They're saying amazing, very nice, attractive, nice, pretty, beautiful, enthusiastic, beautiful again. All these messages are pouring in. Very beautiful. Nice, ma'am. Such so, ऐसे आप खुद से विजन बोर्ड बना सकते हो। अब हमारा टास्क सिर्फ विजन बोर्ड क्रिएट करने पर खत्म नहीं होता है, ठीक है? आपने इसको डाउनलोड भी कर लिया, डेस्कटॉप का वॉलपेपर लगा लिया, या आपने प्रिंट कर लिया, अपने रूम में लगा लिया, ऐसे आपने मल्टीपल विजन बोर्ड्स बनाए। पहले हमने बनाया कनाडा, लंदन, लर्न पियानो, सेव $10,000, ठीक है, बी हैप्पी, और अलग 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 एलिमेंट्स लगाए। अब हमने बिल्ड अ ब्रांड, मेकअप, गिटार, ऑस्ट्रेलिया, ऐसे अलग अलग प्रोडक्ट्स को लगाते हुए फिर से एक विजन बोर्ड बनाया, राइट? अभी आप इसमें और बहुत कुछ ऐड कर सकते हो। मैंने सिर्फ रफ 5 मिनट में आप लोगों को करके दिखाना था, बिकॉज आई एम लिमिटेड टू टाइम कंस्ट्रेंट। मुझे आप लोगों को बहुत सारी चीजें आज शेयर करनी है, एंड आई डेफिनेटली वॉन्ट, जो मैंने फर्स्ट स्लाइड में अपना गोल बताया था कि मैं आप लोगों की प्रोडक्टिविटी बूस्ट करना चाहती हूँ, राइट? तो आप लोग जब ये अपना विजन बोर्ड बनाओगे, टेक टाइम, थिंक ऑफ व्हाट यू रियली वांट इन लाइफ एंड व्हाई। मैंने इस स्लाइड को मिस किया था अभी व्हेन आई वाज टेलिंग यू कि आपके गोल्स क्या हैं और आपको उन्हें अचीव क्यों करना है। आई विल कम बैक टू दिस, ठीक है? दिस वॉज योर, आपकी फर्स्ट एक्टिविटी थी नो व्हाट यू वांट, राइट? कि आपके गोल्स क्या हैं, जो आपने कल ऑलरेडी सेशन में अटेंड किया होगा। नाउ वी हैव नेक्स्ट एक्टिविटी फॉर यू, विच इज फाइंड एंड कलेक्ट इमेजेस विच आर रिलेटेड टू योर गोल्स। ये आपको एक्टिविटी अभी नहीं करनी है, यू कैन गो बैक एंड देन डू इट, कि आपके गोल्स से रिलेटेड कौन सी इमेजेस हैं। स्मार्ट स्मॉल टेक्स्ट विच इज मोटिवेटिंग एंड इंस्पायरिंग, जैसे हम, सो दिस इज योर सेकेंड एक्टिविटी जो आपको आज घर जाके डेफिनेटली करनी है। मेक श्योर आप इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, वट एवर यू वॉन्ट, बट मेक श्योर यू डू दैट। इट विल रियली रियली हेल्प यू, ट्रस्ट मी ऑन दिस। नाउ फॉर योर रिजल्ट टू चेंज, यू मस्ट चेंज फर्स्ट। मेरी स्लाइड्स में आपको जितने भी सेंटेंसेस मिलेंगे, जितने भी पॉइंट्स मिलेंगे, दे आर वेरी वेरी पावरफुल एंड वेरी सिंपल, ठीक है? ये बहुत ही छोटी ईजी बातें हैं, बट वी रियली फॉरगेट दीज, ठीक है? नाउ लेट्स लुक एट योर गोल्स अगेन।
आप लोगों ने मुझे थोड़ी देर पहले अपने अपने गोल्स बताए. अगेन मैं मेकअप प्रोडक्ट्स का गोल एग्जांपल लेते हुए आगे बढ़ूंगी. ठीक है, मेकअप प्रोडक्ट्स का आपने कहा कि आपको ब्रांड स्टार्ट करनी है, राइट? ऐसी जो भी आपका हो सकता है, आपका डिफरेंट हो सकता है, आपको हो सकता है बुक लिखनी हो इस साल, हो सकता है आपको एक जर्नल लिखना, हो सकता है आपको ब्लॉगिंग स्टार्ट करनी हो, यूट्यूबर आपको बनना है, तो यूट्यूबर कौन से टॉपिक पर बनना है, क्या कंटेंट क्रिएट करोगे, वो गोल्स क्लियरली मेंशन करो. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप इज, एंड हेयर इज योर नेक्स्ट एक्टिविटी. आप सब लोग मुझे बताओ कि ऐसी कौन सी दो स्किल्स हैं जो आपको लर्न करनी है अपना गोल अचीव करने के लिए. सब लोग बोलते हैं ठीक है मुझे ये गोल अचीव करने हैं, पर उन गोल्स को अचीव करने के लिए क्या स्किल्स हैं जो आपको लर्न करनी है. सिर्फ दो स्किल्स चाहिए मुझे. क्विकली इन द चैट गाइज, बी एक्टिव एंड बी अकाउंटेबल. गिव मी द आंसर्स सो आई कैन हेल्प यू अकॉर्डिंगली. क्विकली, जस्ट टू स्किल्स, ज्यादा नहीं. कौन सी स्किल्स हैं जो आपको लर्न करनी है कि आप अपने गोल्स को अचीव कर पाओ. मैम, सो द आंसर्स वी आर गेटिंग आर लीडरशिप क्वालिटीज एंड परसिवेरेंस, पेशेंस एंड बैलेंस बिटवीन फेयर एंड ग्रीड, वेरी प्रोफाउंड मनीष. कम्युनिकेशन स्किल्स एंड टाइम मैनेजमेंट, ग्राफिक डिजाइन एंड डिजिटल मार्केटिंग, कोडिंग, वर्क हार्ड, फुल डेडिकेशन, लीडरशिप, कम्युनिकेशन, कंसिस्टेंट एंड डिटरमाइंड, focus on goals, communication skills again, focus, patience, forevision, planning, better communication skills, knowledge, discipline, physically fit leadership and fund management, and there are many more, ma'am, if you want I can go on, but majorly communication, discipline and focus. Okay, great. So jaise aap log jawab de rahe ho, again leadership, focus, ya कम्युनिकेशन इज समथिंग विच कैन बी लर्नड, बट जो आप बाकी की चीजें बता रहे हो मुझे, लीडरशिप और फोकस, ये बहुत ही जनरल एंड वेग हैं. इसका मतलब आपके गोल्स अभी तक आपको डेफिनेट नहीं है, आपको एग्जैक्ट नहीं पता कि आपको क्या अचीव करना है. वॉट आई वॉन्टेड वॉज, जैसे किसी का मैंने आंसर सुना, उसको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, उसको ग्राफिक डिजाइनिंग सीखनी है, दैट इज अ स्पेसिफिक स्किल जो आपको सीखनी है टू अचीव गोल. इसका मतलब दैट पर्सन इज क्लियर कि उसको क्या गोल अचीव करना है और उसके लिए क्या स्किल उसे चाहिए. अकॉर्डिंगली इफ यू वॉन्ट टू बी अ यूट्यूबर, यू डेफिनेटली वॉन्ट टू लर्न डिजिटल मार्केटिंग, यू डेफिनेटली वॉन्ट टू लर्न हाउ टू क्रिएट कॉन्टेंट. ओके, कम्युनिकेशन, ओके, आई विल कंसिडर इट कि ये एक इम्पॉर्टेंट स्किल है जो आपको गोल्स अचीव करने में चाहिए. बट बी मोर स्पेसिफिक व्हेन यू गो होम टुडे. अगेन, फर्स्ट स्टेप वॉज गोल्स क्या हैं आपके और क्यों हैं. ठीक है, सेकेंड स्टेप वॉज कि उनसे रिलेटेड इमेजेस क्रिएट करते हुए आपको विजन बोर्ड क्रिएट करना है. नाउ थर्ड एक्टिविटी इज दो स्किल्स फाइंड आउट करो जो आपको इन गोल्स को अचीव करने के लिए चाहिए. दी स्किल्स शुड बी वेरी स्पेसिफिक. ओके, फॉर एग्जाम्पल आपको यूट्यूब पर अगर यूट्यूबर बनना है तो किस तरह के टाइटल्स जो कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं. अगर आपको मेकअप प्रोडक्ट्स अपने लॉन्च करने हैं तो आपको ऑब्वियसली मेकअप करना खुद से भी आना चाहिए, या फिर आपके प्रोडक्ट्स जो दूसरी ब्रांड्स हैं वो किस तरह के इंग्रेडिएंट्स यूज करते हैं, इस तरह की आपको स्किल, मेकअप प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको अपनी नॉलेज इंक्रीज करनी है. तो आई वांट अ वेरी स्पेसिफिक स्किल जो आप अपने गोल्स को अचीव करने के लिए पढ़ना चाहते हो या आप सीखना चाहते हो. नाउ, मास्टरिंग न्यू स्किल इज नॉट एन ऑप्शन इन टूडेज कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड. ऑब्वियसली ऐसा नहीं है कि आपको जितना आता है आप उतने से ही आज अपना स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हो. यस, यू शुड, जितना आपको आता है, जितना आप अचीव कर चुके हो, यू शुड स्टार्ट, यू शुडंट वेट फॉर परफेक्शन, बट लर्निंग शुड नॉट बी स्टॉप्ड. ठीक है, अब आज के डेट में बहुत से लोग क्या करते हैं, दे रीड लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ बुक्स. हम लोग ये सुनते आए हैं सालों से कि एंटरप्रेन्योर्स साल में बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं, बहुत सारा नॉलेज गेन करते हैं. दिस इज एक्चुअली नॉट ट्रू. आई हैव बीन वेरी क्लोज टू लॉट ऑफ बिग टाइम एंटरप्रेन्योर्स. जब मैं यूएस में थी, आई मेट टेस्ला का फाउंडर, आई मेट देयर वाज समवन नेम्ड नेबरिंग ऐप,
वहां पर थी विच इज वेरी फेमस, उनका फाउंडर, एंड आई हैव बीन क्लोज विद अ लॉट ऑफ सच सक्सेसफुल पीपल हु हैव टोल्ड मी दिस इज नॉट ट्रू. दे मास्टर 2 to 3 books a year, 2 to 3 courses in a year, 2 to 3 skills in a year, and that's why they are so successful in life. बहुत सारे लोग books पढ़ते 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 they actually miss out कि वो book हमें सिखा क्या रही थी, और इतने सारे courses attend करते हुए, इतनी सारी information gain करते हुए they actually miss कि हमें उससे सीखना क्या था. सेम थिंग मैंने आज की प्रेजेंटेशन शुरू करते हुए आप लोगों को बोली थी कि जब तक आप इस अवेयरनेस प्रोग्राम का पार्ट हो, स्टॉप ऑल द डिस्ट्रैक्शंस. अगर आप कुछ भी और साइड बाय साइड कोर्सेज परस्यू कर रहे हो, कुछ भी और बुक्स रीड कर रहे हो, कुछ भी और कॉन्टेंट फॉलो कर रहे हो, ब्लॉग्स फॉलो कर रहे हो, थोड़े टाइम के लिए उसको स्टॉप करते हुए जो डेली आपके साथ मेंटर्स जुड़े और आपको जो जो सिखाएं वो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो, एंड देन सी अ बिग चेंज इन योर सेल्फ. राइट, सो टुडे यू हैव 3 एक्टिविटीज टिल नाउ जो आपको घर जाके करनी है. बिकॉज इफ यू आर नॉट ग्रोइंग फॉरवर्ड्स देन यू आर फॉलिंग बिहाइंड. अगेन मेरी पूरी प्रेजेंटेशन में वेरी सिंपल, इजी टू अंडरस्टैंड बट पावरफुल लाइन्स. स्टार्ट स्मॉल, ठीक है. आप ये चीज समझ लो कि आप थोड़े से टाइम में बहुत कुछ ग्रास्प नहीं कर सकते, बहुत कुछ अंडरस्टैंड नहीं कर सकते. ब्रेक योर स्टेप्स इन, ब्रेक योर गोल्स इनटू स्मॉल स्मॉल स्टेप्स. आपने कल पढ़ा होगा स्मार्ट गोल्स, राइट? आई डोंट रिमेम्बर, एक्शनेबल ब्ला ब्ला ब्ला. देयर इज अ लॉट ऑफ थ्योरी जो आपने कल पढ़ी होगी, अ लॉट ऑफ एक्टिविटीज भी करी होंगी. सो जस्ट फॉलो दैट स्मार्ट गोल्स थ्योरी और अपने गोल्स को बहुत ही स्मॉल पीसेज में ब्रेक डाउन करो एंड उसी अकॉर्डिंग स्किल्स लिस्ट करेंगे. राइट, नाउ आई हैव अ वेरी क्रिएटिव एंड वेरी रिलेटेबल एंटरप्रेन्योर्स विजन बोर्ड फॉर यू ऑल. दिस इज अ फ्री गिफ्ट फ्रॉम मी टू यू. ये एक बहुत ही सिंपल, इजी टू यूज, जो आप अपनी डायरी में भी बना सकते हो, अ स्मॉल 4 कॉलम बेस्ड विजन बोर्ड. And I want you all to take a screenshot of the screen or note it down or whatever you want, but make sure you do it. Okay. 5 goals for the year 2021. Agar is saal mein sirf 5 cheeze aap kar pao aur at the end of the year aapko lage ki ye mera best year tha, wo kaun se 5 goals honge. I don't want hundreds of goals. I don't want ki aap बहुत सारी इंफॉर्मेशन लिखो कि मुझे 10 किलो वेट कम करना है, मुझे ये इतनी बुक्स रीड करनी है, मुझे अपना ब्रांड भी खोलना है, मुझे अपने इंस्टाग्राम चैनल को ग्रो करना है, मुझे यूट्यूब पर 1 लाख फॉलोअर्स चाहिए. सिर्फ 5 गोल्स एंड मेक श्योर यू आर सीरियस अबाउट इट. अगर आप सच में अचीव करना चाहते हो, मेक श्योर यू फॉलो दिस एक्टिविटी एंड यू लुक एट दिस एवरी डे फॉर 15 डेज. ये जब आप चार्ट देख रहे हो, जब आप इसको पूरा फिल कर लोगे, मेक श्योर यू लुक एट इट फॉर 15 डेज कंटिन्यूस, एवरी डे फॉर 15 डेज, यू विल सी अ चेंज. मेरी बात नोट कर लो और 15 दिन बाद चेक कर लेना, यू विल डेफिनेटली सी अ चेंज इन योरसेल्फ. डोंट फॉरगेट दिस, डोंट टेक दिस लाइटली कि हाँ मैं कर लूंगा या मैं याद रख लूंगा. टेक अ स्क्रीनशॉट, नोट इट डाउन. मैं आगे की कॉलम्स का बता रही हूँ. अभी द फर्स्ट स्टेप इज 5 गोल्स फॉर 2021, ओनली 5, टॉप 5. ठीक है, हो सकता है आपके चीजें और हों, बट वेरी स्पेसिफिक 5 गोल्स. नेक्स्ट कॉलम इज 10 रीजंस टू अचीव दीज 5 गोल्स. हर एक 5 गोल के 10 रीजंस आई वांट यू टू लिस्ट. ठीक है, 10 रीजंस. अगेन reasons will come first, results will come second. अगर आपके पास strong motivating reasons हैं, मैंने आपको promise किया था मैं इस पर वापस आऊंगी. कुछ लोगों ने मुझे अभी answers दिए थे, reasons जो उनके goal को achieve करने के हैं, they were not very specific. Ma'am, आप एक दो answers repeat कर सकते हो मेरे लिए? Why people want to achieve their goals? Yes, ma'am, I can. Just 1 minute, mein chat mein wapas jaake. Sure. I'm waiting. Just 4-5 answers. Yes, ma'am. So one of them said that we want to help the society
And then they started saying that again. They want financial freedom. Okay. ओके फाइन, मुझे याद आ रहे हैं थोड़े बहुत. मोस्टली ये रीजन थे कि दे वांट टू हेल्प द सोसाइटी एंड उस चीज की बहुत नीड है, उस चीज की बहुत कमी है इंडिया में. दीज आर एक्यूरेट, ये रीजंस अच्छे हैं, बट क्या ये इतने स्ट्रांग हैं कि आपको मोटिवेट कर सके डेली कि आप रोज रोज अपने गोल्स को फॉलो कर सको? आई एम नॉट श्योर, आई कैन नॉट गारंटी कि ये रीजन कि मुझे लोगों की मुझे पता है कि इस चीज की जरूरत है, बट ये मेरे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है? आई डोंट थिंक दिस इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग रीजन. आई वांट यू टू राइट डाउन 3 टॉप रीजंस की उसकी वजह से आप ये डेफिनेटली अपने गोल को करो ही करो. सो दे शुड बी वेरी स्ट्रॉन्ग, दे शुड बी वेरी मोटिवेटिंग. ठीक है, जब आप खुद से ये एक्टिविटी करोगे, डोंट चीट अराउंड, क्योंकि कोई आपको नहीं देख रहा है, आप अकेले में बैठे हो. तो खुद से मन में सोचना कि क्या लोगों को हेल्प करना मेरे लिए बहुत ही मोटिवेटिंग रीजन है इस गोल को अचीव करने के लिए. क्योंकि थोड़े दिन में आप लाइटली लेने लगोगे कि हाँ ठीक है मैं कर लूंगा, या लेजी हो जाओगे, या आज मन नहीं कर रहा है. मेरी इस बात को नोट करो, कितने ही एंटरप्रेन्योर्स हैं मन से नहीं चलते, दे डू व्हाट दे हैव टू डू. सो I want you to write down those very strong reasons जिनके लिए आप अपने goals को achieve करोगे ही करोगे. 10 reasons हो सकते हैं जिसमें average हों, general reasons हों, अच्छे good reasons हैं, but very strong उनमें से 3 कौन से, उनको circle करो. ठीक है, next step is action steps, new and different things जो अब तक आप नहीं कर रहे हो. vision board बनाया आज हमने, this is one of the action step. उसके बाद आपने स्किल्स लिखी कि उन विजन को अचीव करने के लिए आपको क्या क्या स्किल्स चाहिए, उनको आप फॉलो करो. कौन से आपको कोर्सेज पढ़ने हैं, कौन से आपको बुक्स पढ़नी है, वो सब आपके एक्शन स्टेप्स में आएंगे. अगेन नोट डाउन कि आप पिछले 6 महीने में क्या कर रहे थे, उनसे आपको कितना बेनिफिट हुआ, पिछले 3 महीने में आपने क्या किया, उनसे कितना बेनिफिट हुआ. मेक श्योर यू कीप चेकिंग, मेक श्योर यू कीप रिवाइजिंग. इस आज के सेशन के बाद भी आई वुड वॉन्ट कि आप लोगों को कभी भी इन चीजों में डाउट आए, यू कैन गेट बैक टू मी. सो मेक श्योर जब आप ये एक्शन स्टेप्स लिखो, यू हैव समवन यू कैन टॉक टू. इस पूरे अवेयरनेस प्रोग्राम के जो मेंटर्स हैं, आई एम श्योर दे विल हेल्प यू आउट. जब आप ये पूरा चार्ट बना लोगे, उनको सबमिट करो इफ यू वॉन्ट टू, एंड आस्क देयर फीडबैक कि क्या ये सही है आपके लिए विजन बोर्ड, इसमें क्या चेंजेस कर सकते हो, आप कैसे अपने गोल्स को और अचीव कर सकते हो. सो मेक श्योर आप अपने एक्शन स्टेप्स यहाँ पर लिस्ट करो 3rd कॉलम में. नाउ आई हैव वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंपॉर्टेंट 4th कॉलम, जो आप आई डोंट थिंक आपने कहीं सुना होगा, कहीं पढ़ा होगा, मतलब मैंने खुद नहीं पढ़ा था, बहुत रिसेंटली आई गॉट टू नो कि 4th कॉलम भी होना चाहिए हमारे विजन बोर्ड में. आज तक सब लोग यही लिखते हैं, मेरे ये गोल्स हैं, मुझे इसलिए अचीव करना है और मुझे ये करना है. जो सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप हम भूल जाते हैं वो है कि मुझे स्टॉप क्या क्या करना है इन सब चीजों को अचीव करने के लिए, मुझे होल्ड बैक क्या कर रहा है. फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा है. सपोज देयर इज अ पर्सन हु वॉन्ट्स टू लूज 5 kgs वेट दिस ईयर. वैसे ये मैंने अपने खुद के लिए लिखा है, राइट. 5 गोल्स लिखे हैं मैंने. I'm not going to share all of those because those are related to my professional life. This is very general. ये बहुत सारे लोगों का हो सकता है. This is very common. तो मैंने ये simple सा example लिया यहाँ पर. ठीक है, 10 reasons you want to achieve. मैंने 10 नहीं लिखे हैं. I just wrote 4. Be more confident. Wear pretty dresses. Start blogging. Better health. अब better health एक ऐसा reason है which is good. But I don't think it will motivate me. Better health, ठीक है ना यार, चल रहा है सब बढ़िया है, सब ओके है. This is not something which will motivate me or push me कि हाँ मुझे करना ही करना है. But wearing pretty dresses can motivate me कि हाँ मुझे करना ही करना है. ठीक है, now action steps बहुत simple है इस particular goal के लिए. सबको पता है balanced diet का, exercise करो, drink more water, wake up early, blah blah blah. ये भी लिख लिए. बट जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम है कि मुझे स्टॉप क्या क्या करना है अपने गोल को अचीव करने के लिए, मुझे कौन सी हैबिट्स पर कंट्रोल करना है, मुझे कौन से एक्सक्यूजेस देने बंद करने हैं, वो है कोल्ड कॉफी.
this is my weakness, my personal weakness. I drink cold coffee almost every alternative day, which is obviously very sweet, very harmful for health. I know that. That's the reason, that's the thing that I need to stop to achieve my goal. Second one, late night snacks. Obviously, agar hum raat ko der tak jagenge, we'll have, we'll feel hungry, we'll eat something which is in the room, biscuits, chips, whatever. So once we stop, I personally stop if these two things, I know I will achieve my goal. So again, this is for you. Ye aapke liye hai ye table. This is a simple vision board jo entrepreneurs ke liye hai, without any images, just simple text, but very, very important, very, very powerful. Make sure you follow it. Ma'am, may I come in? Some of the students are saying if you could just show the previous slide, so they can take a screenshot of that. Isse pehle wali, ma'am. Ye wali? This one, ma'am. So Shweta, please take the screenshot. Again, I would suggest ki sabse important isme jo hai, which is fourth column, make sure you fill it honestly. जब आप खुद को ऑनेस्टली रिव्यू करोगे, खुद को ऑनेस्टली फिल करोगे इन कॉलम्स को, यू विल डेफिनेटली सी अ चेंज इन योर लाइफ, यू विल बूस्ट योर प्रोडक्टिविटी, यू विल अचीव योर गोल्स, एंड दिस इज द परफेक्ट विजन बोर्ड फॉर एंटरप्रेन्योर्स. शी इज डन इट मैम, शी सेज थैंक यू सो मच, डन, थैंक यू. So this is the final activity for today, and it is optional, and it is only and only for very serious students who want to connect with me even after the workshop. You can join me on Insta, you can join me on Facebook. This is the final activity. Once you do all these things that are listed here, you can DM me on Insta and I'll send you a form, and you can be a part of the lifetime learning journey. I also want to show you one more quick presentation which I have created for my team. Okay, here it is. I hope you all can see my screen. So here's a blueprint that I have created for all the entrepreneurs who are already part of, part of the workshops that we conduct. So this is a 28 pages blueprint, which you can get back to me and ask for it. Although it's paid for all our students, but it is being given free to all the attendees today. But for this, you need to follow the final activity, which is you have to follow us on Insta, on Facebook, join the group, Facebook group, which is by the name Go Digital with Anjali. This is the Facebook page. There are the Facebook group, Insta page and everything. Once you do all of this, you can DM me on Insta and then I can send you the final blueprint, which is being given to all the students who are attending today free of cost. It will help you with answering all the questions that you want to achieve in life. You know, what skills do you need to develop and learn to be successful? What philosophy or attitude do you need to have great results? What type of person you want to become to achieve your goals? What are your strengths and weaknesses? Aise pura ek page hai, aise puri ek book hai, which will be given to you free of cost once you join, once you do this final activity, which is optional. This is not mandatory. Ma'am, so any questions? Just one thing, ma'am. People are asking about your Insta ID again. So if you could just open that slide again with your social media handle. It's Grow with Anjali. Same is on Facebook, Grow with Anjali. Same is on Insta, Grow with Anjali. And there's a Facebook group, Go Digital with Anjali. And you can connect with me, you can connect with my team, and you can be a part of our lifetime learning journey of entrepreneurship. So any questions so far? How did you like today's workshop? Please mention in the comments. Please ask your questions. Ma'am, everyone is saying that they have loved your session and they are saying thank you very much. But there's a question and that it is very interesting, by Nishata. She says that, ma'am, goals can be one or two in one time. Okay. It depends on what type of field your goals belong to.
I particularly mentioned that you should have 5 top goals for the year. Okay. This can be a mix of your personal relationship, of your work profession, of your fun related goals, of your travel goals, right? This can be a mix, or this can be only work related. What I personally do is I personally mix and match all the goals. Jaise maine aap sabko example bhi dikhaya, one of my goals for 2021 is to lose some weight. Then I have some professional goals. Then I have some travel goals. Although I don't think mera is saal travel goal complete ho payega because of COVID. I don't think India abhi, let's hope for the best ki 2-3 mahine mein travel ban hate aur hum log sab jo itne time se fase hain ghoom fir paye. But I also have a mix of top 5 goals for 2021. Now it depends on you. Aap zyada rakh sakte hain, but this is my personal recommendation ki 5 se zyada ek time par nahi hone chahiye, because then you get overwhelmed ki mujhe ye bhi karna hai, mujhe ye bhi karna hai. Aur main personally aise hu ki agar mujhe bahut sara kaam ho to main kuch bhi nahi kar pati. And I think most of the people are like that. So you should have small, easy to achieve, breakable goals. You know, aapne kal smart goals mein ye cheez attend kari hogi. So I would personally suggest ki aapko 5 goals rakhne chahiye per year. Ma'am, we are getting very amazing feedback. Thank you so much, ma'am. Very disciplined session. Very good. Nikhil says, ma'am, we have a candidate who has raised their hand. Shall I unmute them to ask the question? Yes, yeah, sure. Lalita is there. Lalita, I'm unmuting you. मैम इस साइट का नाम क्या है? मुझे समझ नहीं आया आपका क्वेश्चन. मैम शी इज आस्किंग द नेम ऑफ द साइट कैनवा. ये मैं चैट बॉक्स में सबके लिए लिख देती हूँ. canva.com canva.com ओके मैम, थैंक यू. Lalita, I hope you are satisfied with the answer. Yes, ma'am. Okay. Manish was asking a question. Manish, I'm unmuting you. Please ask your question. Hello. Hanji, Manish. Hello. Hanji, Manish, boliye. Good evening, ma'am. Good evening. 4 baje वाले हैं. आपसे ये पूछ, बारे में बता रहे हो ना मैम, तो मैम अभी कॉलेज लाइफ में हम ऐसा मतलब कैसे कोई एंटरप्रेन्योर के बारे में क्या ऐसा स्टार्ट करें कि उसके बारे में मैम हम ग्रो कर सके. मार्केट का तो मैम आइडिया नहीं समझ में आ रहा. मार्केट में मैम गया भी, देखा भी, पर ये नहीं समझ में आ रहा किसको क्या प्रोवाइड करूं मैं. Hello. Okay. Yeah, Manish, I got your question. This is a very personal thing. आपको इंटरनेट पर बहुत कुछ ऐसा मिल जाएगा जो आप एज अ साइड हसल कर सकते हो, बट नेवर आस्क एनीवन कि आपको लाइफ में क्या करना चाहिए, बिकॉज दिस इज वेरी पर्सनल. आपको जो चीज पसंद है, आपका जो चीज पैशन है, हर किसी के पास आइडियाज होंगे. ठीक है, आप ये स्टार्ट कर लो, मार्केट में ये बेच लो, ये चीज कर लो, बट दिस इज वेरी पर्सनल. हो सकता है आपको थोड़ा टाइम लगे, डोंट पैनिक. अभी आप सिर्फ कॉलेज में हो, राइट? कई लोग, देयर इज नो पर्टिकुलर एज जिसमें आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हो. आपने बहुत सारे लोगों की सक्सेस स्टोरीज पढ़ी होंगी. KFC के ओनर ने 54 ईयर्स की एज में अपना वेंचर स्टार्ट किया था, एंड टुडे इट्स अ वर्ल्ड फेमस फ्रेंचाइजी, राइट? ऐसी आई एम नॉट सेइंग कि आप 54 ईयर्स के जब होंगे तब करें, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज जस्ट बी पेशेंट, जस्ट गिव योरसेल्फ सम टाइम एंड ट्राई टू फॉलो अदर पीपल. यू नो, दूसरे लोगों की सक्सेस स्टोरीज पढ़ो एंड फिगर आउट धीरे धीरे कि आपको कौन सी चीज पसंद है. उन चीजों के विजन बोर्ड क्रिएट करके देखो और सोचो कि अगर आप इन चीजों से पूरा दिन घिरे रहोगे तो क्या आप पूरा दिन ये काम कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल, सपोज आप जिम जाते हो, ठीक है, और आप सप्लीमेंट्स लेते हो. सप्लीमेंट्स सबको पता है, राइट? हेल्थ सप्लीमेंट्स, प्रोटीन, ब्ला ब्ला ब्ला.
तो आप सपोज करो कि आपने एक विजन बोर्ड बनाया जिसमें जिम की पिक्चर्स हैं, ट्रेनिंग की पिक्चर्स हैं, मसल्स की पिक्चर्स हैं, सप्लीमेंट्स की पिक्चर्स हैं, और आप उनको सेल करना स्टार्ट करते हो, तो क्या आपको इतना इंटरेस्ट है कि आप पूरा टाइम, पूरी लाइफ उसको फोकस करते हुए, उसको उसमें ग्रो करते हुए अपनी लाइफ को सोच पाते हो? इफ यस, हो सकता है उसको फॉलो करते करते आप कल को खुद अपनी खुद की ब्रांड बना लो, राइट? सो आई वॉन्ट सजेस्ट यू कि आप ये लाइन करो या ये चूज करो या ये पर्टिकुलर फील्ड करो, बिकॉज हर फील्ड में उतना ही स्कोप है जितना आपके पैशन, जितना आपका स्ट्रांग डिजायर है. सो देयर इज नो सच थिंग कि आज मार्केट में ये चीज चल रही है तो मैं ये कर लूँ, कल को वो मार्केट से फ्लॉप हो जाएगी तो आप क्या करोगे, राइट? सो दिस शुडंट बी योर गोल कि मार्केट में क्या चल रहा है. योर गोल शुड बी कि आपको क्या पसंद है, आप क्या चीज कर सकते हो जिसमें आप कल को एक्सेल कर सकते. दैट्स इट. थैंक यू मैम. मैम, यू गेटिंग अ कपल ऑफ मोर क्वेश्चंस. आई विल नॉट होल्ड यू बैक, वी जस्ट हैव लास्ट 5 मिनट्स विद मैम एंड पोस्ट दैट शी हैज टू गो, सो जस्ट टू मोर मिनट्स फॉर द क्वेश्चंस एंड देन आई विल आस्क सुनन सर टू give us a vote of thanks. Ma'am, the students are saying wonderful session. Today's session is very inspirational. Ma'am, can you please share your presentation with us? How can we publish our own book? I think this is one question, ma'am, you can answer. Okay. So in today's world, publishing a book is very, very, very easy. Aaj se kuch saal pehle agar aapko book publish karni hoti, it was a whole, to-do list कि मुझे पहले बुक लिखनी है, फिर मुझे रिव्यू करानी है, फिर मुझे एडिटर के पास जाना है, फिर मुझे पब्लिशर ढूंढना है. बट टुडे फ्री ऑफ कॉस्ट आप अमेजोन पर आप अपनी बुक पब्लिश कर सकते हो. अमेजोन किंडल के अलावा भी काफ़ी सारे फ्री प्लेटफॉर्म्स ऑनलाइन अवेलेबल हैं, बट अमेजोन इज वन सच प्लेटफॉर्म जिसपे फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपनी बुक्स को पब्लिश कर सकते हो. जस्ट गो टू गूगल एंड टाइप हाउ टू पब्लिश अ बुक ऑन Amazon. आपको कुछ गाइडलाइंस मिलेंगी क्योंकि उनका कुछ एक फॉर्मेट होता है जिस फॉर्म में आपको हेडिंग्स लिखनी है, जिस फॉर्म में आपको टेक्स्ट लिखना है, उसकी पूरी प्रॉपर गाइडलाइंस होंगी, राइट? कि इतने फॉन्ट साइज होना चाहिए, इतना हेडिंग का फॉन्ट साइज होना चाहिए, इतना गैप होना चाहिए, क्योंकि Amazon जब बुक पब्लिश करता है, इट्स नॉट जस्ट फॉर लैपटॉप्स, इट्स फॉर किंडल्स, इट्स एवरी स्क्रीन. तो आपको कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी होगी. जस्ट फॉलो दोज गाइडलाइंस और फिर आप अमेजोन पर रजिस्टर करके उस बुक को अपलोड कर सकते हो एंड इट कैन बी पब्लिश्ड फॉर वट एवर अमाउंट यू वॉन्ट. अगर आप 100 रुपये में बेचना चाहते हो या फ्री देना चाहते हो, आई वुड सजेस्ट इनिशियली गो फॉर अ फ्री बुक पब्लिशिंग, क्योंकि जब आपको कुछ रिव्यूज मिल जाए देन यू कैन स्टार्ट चार्जिंग फॉर योर बुक, राइट? दिस इज अ सेकेंड टिप अपार्ट फ्रॉम टेलिंग यू हाउ टू पब्लिश योर बुक ऑनलाइन. नेक्स्ट थिंग आई वुड लाइक टू एड इज, अगर अभी भी कुछ लोग हैं हु हैव देयर क्वेश्चंस, अगेन आई हैड शेयर्ड अ स्लाइड विद द इंस्टा हैंडल, द फेसबुक हैंडल, द फेसबुक ग्रुप. दिस इज एन ऑप्शनल एक्टिविटी एंड इट इज ओनली फॉर वेरी सीरियस स्टूडेंट्स who want to connect with me, who want to, be a part of lifetime learning journey of entrepreneurship. आप अपने questions group में post कर सकते हैं हमारे and my team or myself will get back to you. Thank you. Very much, ma'am. There are few questions left. I'll request them कि आप ma'am को Instagram पे follow करो, आप उस पे message कर सकते हो. We have time constraints over here. And on this note, I would like to invite Sunan sir to kindly give us a vote of thanks. Yes, I would like to thank you, Ms. Anjali Grover, for sparing this much time for us and our students. And on the behalf of Startup Incubator Karnal, on the behalf of SACC and all the 5 incubators across Haryana, I would like to thank again for this practical knowledge to our students and being a inspirational force and role model for our startups at Karnal. Yeah, thank you, Ms. Anjali, for sparing your time. It's my pleasure, sir. Thank you. Thank you. Thank you very much, ma'am. Thank you, Sunan sir. On this note, I would like to ask all our students to kindly follow us on our social media channels. I'm going to put the links in the chat box for everyone to see.
एंड आई लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग यू टुमारो. कल का सेशन हमारा बहुत इंटरेस्टिंग होगा. एक सक्सेसफुल स्टार्टअप फाउंडर आएंगे जो अपनी जर्नी हमारे साथ शेयर करेंगे. So I look forward to seeing you all tomorrow at 3:00. Thank you.